नमस्कार दोस्तों, आज आपके लिए बहुत बढ़िया डील लेकर आया हूँ। सैमसंग गैलेक्सी S24 8GB 256GB फ़ोन दिखा दूँ। पहले मैं आपको, एकदम फ्रेश सेट है, कंडीशन देख लो, एकदम नया जैसा फ़ोन है, एकदम नया जैसा फ़ोन। बिल की तारीख बता दूँ मैं आपको, 17 जनवरी 2025 बिल तारीख है। 17 जनवरी 2025 की बिल की तारीख है। पूरी वारंटी बाकी है। अभी 60,000 का नया फ़ोन है। ये अभी आपको मिलेगा सिर्फ 44,999 रुपये में। 44,999 रुपये, बिल्कुल लूट ऑफर है। और हाँ, हमारी इंस्टाग्राम आईडी जय बालाजी मोबाइल को फॉलो करके आइए, 1000 रुपये और अलग से डिस्काउंट देंगे आपको। थैंक यू।